One, two, three, come on. मैं कमला जी आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों अभी आपको पता ही होगा कि बारिश का मौसम है, तो उसकी वजह से हम लोग खेत पे काम करते हैं। हमारे गांव के जो रास्ते हैं वो कच्चे होते हैं खेत पे जाने के लिए, तो बाइकें बहुत ही ज़्यादा गंदी हो जाती है। तो उसकी वजह से हम लोग यहाँ पे आ गए हैं बाइक की सर्विस करने के लिए। भी यहाँ पे 2 बाइकें, तो अभी हम लोग बाइक की सर्विस करेंगे। ये आप देख सकते हो पानी यहाँ से ऐसे जा रहा है। मैं अभी सुबह में खेत पे गया था तो कपड़े भी काफ़ी गंदे हो गए और बाइक भी गंदी थी, तो सोचा आज सर्विस कर देते हैं बाइक की। ये हमारी टीम है पूरी, अभी बाइक की सर्विस करेंगे। आप देखते रहिए किस तरीके से हम लोग सर्विस करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने दोनों बाइकें यहाँ पे लाइन में लगाई है। अभी हम लोग बाइक को स्टार्ट करते हैं और उसको रेस देते हैं ताकि जो पानी है वो जो अंदर के जो पंखे उनमें अच्छी तरीके से जाए और जितने भी गंदगी है वो सारी बाहर निकल जाए।
तो कर ली है। जो मोबाइल में है वो टेम्परेचर आ गया था, धूप काफ़ी ज़्यादा है, उसकी वजह से मैं दूसरा ब्लॉग शूट नहीं कर पाया। यहाँ पे अभी हम लोग ने थोड़ा बहुत नहा पी लिया है, कपड़े थोड़े गंदे हैं उसको साफ कर लिए हैं। जो ये बच्चे नहा रहे हैं, अभी घर पे जाने का टाइम हो गया है, अभी हम लोग घर पे जाते हैं। तो बस इस वीडियो में इतने। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।